हाय दोस्तों, सब कैसे हो। आशा करता हूँ सब ठीक होंगे। तो दोस्तों देखिए, लिफ्ट में टाइमर लगा हुआ है, एसी का टाइमर लगा हुआ है लिफ्ट में, जैसे कि देख सकते हैं आप वीडियो में। तो देखिए ये टाइमर ख़राब हो गया था। दूसरा टाइमर देखिए ये टूट गया था, ख़राब हो गया था। तो अभी ये हम चालू करेंगे और एसी को टाइमर लगाएंगे। नया टाइमर देखिए फिट कर दिए हैं। पुराना टाइमर निकालेंगे, ख़राब टाइमर, नया टाइमर लगा दिए हैं।